अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, टेक्निकल ज़मान 77 चैनल पर एक नई मालूमाती वीडियो में तमाम नाजरीन को खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज एक बार फिर से मैं आप लोग के लिए नोरिनको कंपनी का प्रोडक्ट ले आया हूं, जो कि इस पिस्टल का जो कि स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी कम प्राइस में ये पिस्टल आपको मिलेगी और इसका प्राइस आज की वीडियो में आप लोग के साथ शेयर करूंगा। इस पिस्टल का नाम है नोरिनको NP17। लेकिन नाजरीन, इस वीडियो से कम उम्र अफराद और बच्चे दूर रहें, क्योंकि आप लोग के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। तो दोस्तों, इस पिस्टल का नाम है नोरिनको NP17, जो कि ज़्यादातर 30 बोर पिस्टल के साथ मिलती जुलती है। और इसका प्राइस जो आप लोग को बताते चलूँ तो आप लोग इंतहाई ज़्यादा हैरान हो जाएंगे। जी हाँ नाज़रीन, इस पिस्टल का हाल ही में मार्केट में प्राइस चलती है 1 लाख, 1,10,000, 1,20,000, कुछ इस तरह प्राइस में आप लोग को मिलेगी। काफ़ी बेहतरीन पिस्टल है जिसमें सेफ्टी मौजूद है, साथ ही साथ में इसके साथ 2 मैगज़ीन भी आप लोगों को मिलेगी। तो नाजरीन, नोरिनको प्रोडक्ट आप लोगों को पसंद आए या नहीं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताते चलें। और आज की वीडियो बस इतना ही काफ़ी। अगर पसंद आई है तो लाइक, कमेंट और शेयर करें। और अब मैं इजाज़त चाहता हूँ, मिलते हैं नई मालूमाती वीडियो के साथ। तब तक खुदा हाफिज़।